अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूँ वकास। ये है मुस्तफ़ा भाई, ये है मात भाई। और आज हम लोग का दिमाग आउट है क्योंकि हम चारा भूल के आ गए मात भाई के घर पे। चारा घर रह गया है, हमारी बड़ी बड़ी है। ये बाबू भाई, आज मोहसिन भाई नहीं है। और एक बार फिर हम लोग सुनहरा की जानिब जा रहे हैं फिशिंग करने के लिए। और जैसा भी होगा बताएंगे। बिना चारे के मछली कैसे आती है, रोटी बोटी लगा के वो आपको पकड़ के दिखाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा भाई, आज कुदरत हम पे मेहरबान है और मौसम जो है काफ़ी मॉडरेट है बलूचिस्तान के अंदर। यहाँ पर धूप नहीं है, छाँव है, ठंडी हवा चल रही है। जबकि गर्मी का मौसम है, घर वालों ने मना भी किया लेकिन हम लोग फिर भी आए हैं। बहुत प्यारा मौसम है अल्हम्दुलिल्लाह। भाई हम खैर आफियत से सुनहरा पहुँच गए हैं। यहाँ पर काफ़ी पार्टियाँ आई हुई हैं जो ट्रॉलिंग पे जाती हैं क्योंकि ट्रॉलिंग का सीज़न स्टार्ट हो गया है। बॉटम तो अभी बंद हुआ हुआ है, तो हम लोग तो बस यहाँ किनारे किनारे पे फ़िशिंग करेंगे। लेकिन हमने बोट बुक करी है ताकि थोड़ा इन्जॉयमेंट हो जाए। यहाँ पर काफ़ी पार्टियाँ आई हुई हैं, ये सब ट्रॉलिंग पे गए हुए हैं क्योंकि ट्रॉलिंग का सीज़न स्टार्ट है। और सुरमई और क्वीन फ़िश की काफ़ी अच्छी रिपोर्ट है। देखते हैं, अल्लाह मालिक है। बाकी हम जो शिकार करेंगे इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे। हम चारा भूल के आ गए थे, उसका प्रोसीजर देख लें। हम लोग यहाँ से छोटी फ़िश निकाल लें, हमने इतनी निकाल ली है। देखें इसके अंदर भी सीधा रखना। अब इंशाल्लाह कड़ी आएगी ना ऊपर से, इंशाल्लाह हम इस पर स्ट्राइक करेंगे। जिंदा मछलियाँ पकड़ रहे हैं इसके अंदर हम। शाह बाबू भाई लगे रहो, इंशाल्लाह आज अच्छी स्ट्राइक होगी। शाबा जवानों। यहाँ पर छोटी मछलियों के पिन घूम रहा है बिल्कुल, ये आप देख सकते हैं कितनी मछलियाँ हैं। फ़िश बेट से सारी है, इस पर अच्छी स्ट्राइक होती है मछली की। बीच में हमें झींगा भी आ रहा है। फेंको फेंको फेंको। हम आपको लाइव दिखाते हैं फ़िश निकलते हैं। उठाओ उठाओ, अब नीचे चले आएगा, नहीं तो पानी चल रहा है ना, डोंडे के नीचे चले आएगा। सही है सही है। शाबा बाबू भाई निकालो। मुझे लोगों को लाइव मछली दिखानी निकलते हुए। शाबा लो अंदर, ये देखें लाइव। ओए झींगा, ये देखो भाई झींगा आ रहा है साइज का, बेहतरीन हो गया भाई। शाबा शाबा, तुम डालो तुम। अच्छा भाई, ये मान आकबा अमीन भाई, बेहतरीन बंदा है मुस्तफ़ा बाबू भाई। अच्छा भाई, आज हमारा प्लान हुआ थोड़ा बाहर निकलने का, हफ्के खोड़े की तरफ। समंदर की कंडीशन ये आप देख लें। अभी आपको झूले दिखाएंगे, क्या झूले। आज हम मुंह से थोड़ा बाहर निकल रहे हैं चन्ना हाइट लाइन की तरफ। भाई हम लोग पहाड़ के दामन में आ गए। चन्ना का पहाड़ है, पानी बिल्कुल सीधा है। ठीक है, संडे का दिन है आज और मई का महीना है, 26 तारीख है। यहाँ पर और भी लोग खड़े हुए हैं, स्कूबा डाइविंग वाले भी आए हुए हैं। स्कूबा डाइविंग चल रही है यहाँ पर।
हम लोग यहाँ पर डोरे करेंगे, दिखाते हैं फिर क्या रिस्पॉन्स आता है इंशाल्लाह। अब हमारे साथ ही सब रेडी हैं डोरे करने के लिए। भाई पहली स्ट्राइक हो गई आती बाबू भाई को। उठा बाबू भाई, बेहतरीन साइज़ का डामा, और ये मेरी डोर में आया है। डोर निकाल दो बाबू मेरी, बेहतरीन साइज़ का डामा, बहुत आला। भाई को स्ट्राइक हुई है, मुस्तफा भाई निकालो। अरे माशाल्लाह आ गई टैक्सी बाबू, साइज़ वाली आ गई टैक्सी। उठ जाओ उठ जाओ, ज़बरदस्त हो गया यार। अच्छा भाई मैं भी कवर नहीं कर पाया, ये भी एक मछली आई है, अच्छे साइज़ की है ये, आपको दिखाता हूँ, अच्छे साइज़ की है। अच्छा भाई अहमद भाई कोई मछली आई है और ज़बरदस्त यार, गुड साइज़ यार अहमद भाई, जंबो साइज़ की आ रही माशाल्लाह, ज़बरदस्त। अच्छा भाई माशाल्लाह बैक टू बैक गेम चल रहा है। ये आई है मुझे टैक्सी, बड़े साइज़ के दाने आ रहे हैं, जंबो साइज़। मुस्तफा भाई को भी आ गई साथ साथ, क्या बात है मुस्तफा भाई। मेरे पास नर है, आपके पास मादी, मैं देख लिया दूर से। अच्छा भाई माशाल्लाह ये आई है, एक बहुत प्यारी फिश है, अच्छे साइज़ की, बहुत बड़ा दाना आपको दिखाता हूँ। देखिए बहुत प्यारी फिश है, ज़बरदस्त साइज़ की। मुल्ला आ गया, मुल्ला आ गया, स्ट्राइक हो गई मुल्ला की भी। एम्प्रोर मछली कहते हैं इसको, शिकारी मुल्ला कहते हैं। ये भी आ गया, ये भी आ गया भाई। वकास भाई को स्ट्राइक हुई है, मछली अच्छी लग रही है। ये आई है, कौन ये आई है? सारे मेरी वाली काटे देते हमारे, काटी काटे नहीं किया, उल्टे से काटे ना। वकास भाई ने एक और मुल्ला निकाला और साइज वाला निकाला। वकास भाई को एक और आया और किस्सर आया माशाल्लाह से। एंड हो गया भाई, मेरा हो गया। अभी मेरे को उतार दे किनारे। हो गया भाई, किस्सर आ गया माशाल्लाह भाई, ज़बरदस्त हो गया, बहुत मज़ा आ रहा है। आप लोग भी आए, मौसम बिल्कुल सही है। माज भाई मौसम कैसा है? मौसम ऐसा है कि भाई पूछो ना, हवा ऐसी चल रही है, उलट पुलट करके रखा हुआ है उसने हमें। वो देखो एक बंदा हमारा वो लेटा हुआ और ये बंदा हमारा जो है फुल मजे करने में लगा हुआ है। ये भाई माशाल्लाह से वकास भाई ये कोई मछली निकाल ले, कर्रा आ गया भाई, दिखाएगा भाई कर्रा। ये देखे भाई माशाल्लाह से भाई हमारे वकास भाई को स्ट्राइक हुई है और कोई साइज वाली मछली आ रही है। वो 12 नंबर 14 नंबर के ऊपर मुल्ला मुल्ला मुल्ला, ये भाई भैया माशाल्लाह से वकास भाई को मुल्ला आ गया। सारे मुल्ले बैक टू बैक आ रहे हैं, सारे जिंदा हैं और ये भी बड़े हैं माशाल्लाह से, सारे जिंदा हैं ये। और एंड हो गया। ये भाई भाई को स्ट्राइक हुई है। अम्माद भाई लड़ाई करते हैं मछली के साथ। साहब अम्माद भाई ज़बरदस्त, निकालो निकालो, बहुत ज़बरदस्त भाई यार, बहुत प्यारी ज़बरदस्त यार। अम्माद भाई बेहतरीन मछली निकाली है, ज़बरदस्त। स्ट्राइक चल रही है, एक और मुल्ला आ गया भाई, ज़बरदस्त साइज़ के मुल्ले आ रहे हैं यार, सब जिंदा मछलियाँ हैं। हम लोग खड़े हैं झरना के नाम, सबको मछलियाँ आ रही हैं ज़बरदस्त।
आराम से लेकर आओ, खींचोगे कांटा निकलेगा। ओ ज़बरदस्त साइज़ यार, बेहतरीन हो गया यार अम्माद भाई, गुड यार, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। ईरानी क्या था, ईरानी खीरा नहीं, ईरानी हीरा, ये काले डॉट वाला हीरा, ज़बरदस्त यार, बेहतरीन हो गया। आराम आराम से साहब, शाबाश शाबाश, जल्दी आराम आराम से। ये साफ़ी है, इसे कांटे से बचना, खाने वाली मछली लेकिन कांटे लगता है वो तकलीफ देगा आपको। साफ़ी है, सही है, बेहतरीन हो गया बंदा की। अच्छा भाई सिनेरियो कुछ ऐसा है, दोपहर के 3:15 हो रहे हैं और हमारी वापसी का प्लान हो गया है। हम वापस जा रहे हैं और ये बंदों की कंडीशन है, थक गए हैं सारे मछली मार मार के, और हम वापस जा रहे हैं। बाकी अभी किसी ने खाना नहीं खाया है और प्लान ये हुआ है कि किनारे पे जाके खाना खाएंगे। मोशन सिकनेस हो रहा है लड़कों को, तो वहाँ जाके थोड़ी फ़िशिंग भी करेंगे और खाना भी खाएंगे, फिर वहाँ जाके देखते हैं कि आप गए थे। अच्छा भाई अभी हम लोगों ने खाना वाना खा लिया, हम लोग मंजार के बाद बोट में आ गए अंदर, और यहाँ पर खाना खाने के बाद एक्टिविटी चल रही खाना जम करने की। कीड़े आना शुरू हो गए भाई आते। ये मंजार बोट पे खड़े में हम लोग अंदर आ गए और अभी मैंने डोर करी है, अभी तक कोई रिस्पांस नहीं है। बाकी बाबू भाई ने 3 मछली निकाल दी है, डालते ही डाल निकाल कर रहे हैं बस। अच्छा भाई हमें भी गेंगड़ा आ गया एक, बैक टू बैक आ रहा है। हाँ अच्छा गाइस, अल्हम्दुलिल्लाह आज का प्रोग्राम बहुत अच्छा रहा हमारा, हमने खूब इंजॉय किया, खाना भी खाया, थोड़ा बहुत नहाए भी, और फ़िशिंग भी अच्छी हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तो अब नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह होगी बकरा ईद के बाद विद बारबेक्यू पार्टी। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई चैनल।